professionals and taking their career ahead. This event is not only about fun and frolic, it is about exploring the unexplored of the students. We as faculties, as team who are at the area where we want to excel, with these words I will not be between you and the guests who are on the dais, but just to give a glimpse of this year's Spandan, it's all about culture, it's all about the art, and that's evidently visible in the logo we have selected to the kind of artworks we have selected all across. Culture becomes very important for today's generation. It's important for us to introduce them. It is also important for us to also culturally improvise ourselves. Culture does not mean that we should become hardlined. Culture is the flexibility which prevails in each one of us. Culture also means that the playfulness with the color, the ability to explore within, and the ability to explain through art, through forms, through expressions. And this year's Spandan is all about this. We thoughtfully invited the Dean of the Medical College, and at the same time we invited a very young entrepreneur. Esteemed Deputy Director Ma'am, Dr. Kalika Singh, distinguished guests, participants, sponsors, media persons, my colleagues and dear friends, a very warm good morning to all of you. I, Dr. Gaurav Jaiswal, coordinator of Spandan 2023, along with my team, Dr. Akash Gupta and Assistant Professor Smriti Bhadauria Ma'am, welcome everyone here in Spandan 2023. Let me take the opportunity to introduce you all to Spandan 2023. But before that, I would like to reveal the story of its commencement. Prestige Institute of Management and Research Gwalior has the tradition to organize its annual festival as Management and IT Fest. Previously, it was organized in the name of Interface till the year 2003. From the year 2004 onwards, the Institute has decided to organize it as a 3 days National Management and IT Festival, renamed as Spandan. Now it's 4 days program focusing on events in the field of management, IT and law. Spandan means the rhythm of heart, as Director Sir rightly mentioned. The speech that a lively heart speaks. So listen to the voice of heart and contribute to its rhythm wholeheartedly. Sophia Loren has said, there is a fountain of youth. It is your mind, your talents, the creativity you bring to your life and the lives of the people you love. When you learn to tap this source, you will truly have defeated age. It is this spirit that Spandan pulsates with. Every year in the month of October or November, we celebrate this mega event, and participants from various parts of the country are invited to be a part of this mega event. The main motive behind organizing Spandan is to practically expose our students to information technology skills, management skills like planning, organizing, controlling, coordinating, team building, and as well as several law skills also. Spandan also provides a platform where students can demonstrate their potential and latest skills in various spheres. The festival is planned, organized, and coordinated by the students of the Institute, although one coordinator among the faculty member has been assigned the responsibility to guide the students for various event and committee. The primary onus of making the event a success is on the students only. This year, Spandan is organized during November 4th to 7th, 2023. We have sent invitations to more than 800 institutions across the country, and from most of the places we have received a favorable response. There is a participation in various events from all corners of the country. Spandan 2023 comprises of 16 competitive events named Kaun Banega Business Tycoon, Human Snakes and Ladders, Dance Dance, Babe Wonders, Fiat Justicia, Just a Minute, Best Manager, Legal Art Gallery, Sargam, Yoga Competition, Virtual Shade Reading, Insta-Reel Fiesta, Antakshari, Chitrakala, IT Quiz, Alpha Zero, that is Open Mind. Today, on November 4, there will be 5 events, that is Kaun Banega Business Tycoon, Human Snakes and Ladder, Dance Dance, Web Wonder and Fiat Justicia, just after the inaugural function. And tomorrow on November 5, there will be 5 events again, Just a Minute, Best Manager,
Legal Art Gallery, Sargam Yoga Competition. On the 3rd day, November 6th, there will be 4 events, that is VST, Virtual Shared Reading, Mr. Yin Fiesta, Antakshari, as well as Chitrakala also. And on the last day, that is 7th of November 2023, we have 2 events, that is IT Guru and Alfajir. And we also have the crowning jewel of Spandan 2023, that is the Cultural E, which will take place at Atal Bihari Vajpayee International Conventional Hall, Jivaji University, Gwalior. In the competitive events, the performance of the participants will be judged by the panel of judges who are from outside the prestige family. The decision of the judges would be final and binding. In the end, all I want to say is that although I am the faculty coordinator of Spandan, but it is not my event, it is our event, especially of students. We all faculty members are just to support you. The event is yours and yours, dear students. Make it a large, grand learning experience and a memory to cherish forever. So best of luck to all participants. Thank you very much. Esteemed Director of Prestige Institute of Management and Research, Dr. Nishant Joshi, respected faculty members and the vibrant student community. I am deeply honored to stand before this illustrious audience as the special guest at the inauguration of the annual Management and Cultural Fest, Spandan. It is a privilege to share this platform with such esteemed personalities who have made significant contributions to the different fields of education, management and medical. Dr. Joshi, your visionary leadership has played a pivotal role in shaping this institution and nurturing an environment of academic rigor and holistic development. I have had a lot of interaction with you and your unwavering commitment to the institute is truly commendable. I am sure the institute is grateful for your guidance. Dr. Nigam, the way we spoke in the morning, the numbers you are managing as a dean, I am sure is a very difficult task, and it is commendable how the number of faculty members, the number of medicos, the number of nurses, the number of patients Gajra Raja Medical College is handling. And as a dean, the tough task you are doing it really well is commendable. To the esteemed faculty members, your dedication to growth and learning of the students is the bedrock upon which their future is built. Everyone is grateful for your mentorship, knowledge and unwavering support to this institution. To the students, as we all know, you are heart and soul of this event, Spandan. Your passion, creativity and talents breathe life to this event, and I'm excited to witness the incredible feats you will be achieving during the 4-day celebration of management and culture. As I stand before you today, I am reminded of my own days as a student of Delhi University, which is quite different than this institution, yet very similar in spirits. In my engineering college, we waited eagerly for the annual event where we could be host and active participants. It was a college annual celebration. It was a time to grow, learn and the creation of memories that have stayed with me for throughout my life. What it is that creates meaning in your life, and then trust yourself to handle the stress and what follows, Kelly McGonigal. Ladies and gentlemen, with this quote, I would like to introduce our chief guest of the day, Dr. A.K. Nigam, Dean and Head, Gajra Raja Medical College. सर के कुछ उल्लेखनीय कार्यों को मैं कुछ बताना चाहूँगी डॉक्टर अक्षय कुमार निगम विगत 20 वर्ष से चिकित्सा शिक्षा विभाग के अंतर्गत अपनी सेवाएं प्रदान कर रहे हैं डॉक्टर अक्षय कुमार निगम द्वारा स्वयं के प्रयासों से गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर रेडियोथेरेपी कैंसर विभाग की स्थापना की कराई गई जहाँ अन्य रिकॉर्ड मरीजों का उपचार किया जा रहा है डॉक्टर अक्षय निगम वर्ष 2020 से दिनांक 15 जुलाई 2022 तक श्रीमंत राजमाता विजया राजे सिंधिया चिकित्सा महाविद्यालय शिवपुरी में अधिष्ठाता पद पर पदस्थ रहे डॉक्टर निगम द्वारा मेडिकल कॉलेज शिवपुरी की स्थापना सफलतापूर्वक कराई गई डॉक्टर अक्षय निगम दिनांक 16 जुलाई 2022 से आज तक गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर में अधिष्ठाता के पद पर पदस्थ हैं और मैनेजमेंट के स्टूडेंटों के बीच में जाना
उससे भी ज़्यादा कठिन काम होता है, क्योंकि मैनेजमेंट वाला कहता है मैं ही सब कुछ मैनेज करता हूँ, ये क्यों आए हैं हमारे पास। किंतु मैं ये बताना चाहता हूँ कि अब आज की पीढ़ी है, आज के समाज में पूरी जिंदगी मैनेजमेंट ही चल रही है, पैदा से लेके अंत तक, क्योंकि हम सबको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मैनेज करना पड़ता है, क्योंकि सफल होना है और सफलता की सीढ़ी ही सबसे पहली है मैनेजमेंट। जो अच्छा था मैनेज कर गया वो सफल हो गया, और जो मैनेज नहीं कर पाया वो असफल हो गया। हम लोग शुरू से पढ़ते चले आ रहे हैं कि अच्छा ज्ञान प्राप्त करो, उसके बाद अच्छी स्किल प्राप्त कर लो, फिर एक अच्छे से एप्टीट्यूड कन्वर्ट करके अपने आप को सफल एंटरप्रेन्योर, सफल मास्टर, सफल डॉक्टर, सफल इंजीनियर कुछ भी बन जाइए और अपना पैसा कमाने लगिए। एटीट्यूड कहाँ चला गया आपका 40 साल की उम्र में, कि 25-30 साल तक तो पढ़ेंगे, 10-5 साल आप स्किल गेन करेंगे तभी तो बनेंगे। तो 40 साल के आदमी तो आज के जमाने में वैसे बीमार भी होने लगा है, आप देख लीजिए स्थिति क्या है हमारे, क्यों कि हम अपनी जिंदगी को मैनेज ही नहीं करना चाह रहे हैं। टाइम मैनेजमेंट आज के जमाने में सबसे बड़ी चीज है। जो व्यक्ति टाइम मैनेज कर गया वो सब जीत गया, क्योंकि सुबह कोई उठना नहीं चाहता, जल्दी कोई सोना नहीं चाहता, पिक्चर उसको पूरी देखनी है, वेब सीरीज उसको पूरी देखनी है, चाहे सुबह बच्चा रोता रहे, पति को चाय मिले चाहे ना मिले, पत्नी चाहे रात में रोती रहे, क्योंकि हमारा मैनेजमेंट इतना डिस्टर्ब हो चुका है, क्योंकि हम अपनी दुनियादारी में इतने ज्यादा हो गए हैं कुछ करने नहीं चाहते। तो मैं प्रेस्टीज स्टूडेंट के छात्र छात्राओं से इतना ही कहना चाहेंगे कि कम से कम आप इतना तो मैनेज करना पढ़ लीजिए कि आने वाली पीढ़ी आपको याद रखे कि हमारा मैनेजमेंट इस प्रकार से होना चाहिए कि कभी किसी को कोई समस्या ना हो, यदि समस्या हो तो हम उसको समझा भी सके आगे। क्योंकि स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि मनुष्य बनो, मनुष्य बनने का मतलब ये नहीं था कि खुद ही पढ़ लिए, खुद ही खा लिए, खुद ही अधिकारी डॉक्टर बैठ के चीफ गेस्ट बन के आगे बैठ गए, नहीं। मनुष्य बनने का मतलब जितने भी रास्ते में व्यक्ति मिलते जाए उनको भी कुछ मनुष्य की जैसी आप ज्ञान बुद्धि विवेक समझा सके कि वो आपके साथ मनुष्य बन सके, तभी तो इतने लोग मनुष्य बनेंगे, इतने मैनेजमेंट स्टूडेंट तभी तो बन पाएंगे, हम उनको पढ़ाएंगे। इसीलिए कहा गया कि आज की पीढ़ी में हम सबको बताना चाहते हैं कि पहले एक एप्टीट्यूड या एटीट्यूड पैदा करो, फिर नॉलेज प्राप्त करो, फिर स्किल प्राप्त करो, देखो आप 30 साल में सफल हो जाएंगे, 10 साल तो आपके जरूर कम हो जाएंगे, क्योंकि एटीट्यूड आदमी में एटीट्यूड आने में बहुत समय लगता है। पढ़ गए बन गए टाई सूट तो लगा लिया आपने, लेकिन चलना नहीं सीख पाएंगे, चलने के लिए तो आपको अच्छे कदम रखने ही पड़ेंगे, और अच्छे कदम के लिए कुछ ना कुछ उतना ज्ञान उतना स्किल आना चाहिए। तो मैं चाहूंगा कि इस प्रश्न में जो आज स्पंदन आपने स्पंदन करके ऐसा कर दिया जैसे मेडिकल कॉलेज का फेस्ट कोई हो रहा हो, पंथ भी बताई उन्होंने, सब कुछ बताया उन्होंने, तो मैं बिल्कुल वो सही कहा कि आज के जमाने में हम लोग मेडिकल कॉलेज में अब मैनेजमेंट की स्थिति पे जा रहे हैं 75 साल बाद। जो कभी बताया कि लक्ष्य प्राप्त किए गायनी में, हमारे यहाँ जो गायनी डिपार्टमेंट होता है, भारत सरकार की योजना आई कि ये योजना है कि लक्ष्य कैसे जननी सुरक्षा को अच्छी से अच्छी सुविधाएं दी जाए, उसके लिए आप विश्वास नहीं करेंगे आए अहमदाबाद के पास आउट दो दो MBA मतलब उनके कोऑर्डिनेटर आते थे हमारे यहाँ, एक मेडिकल कॉलेज में देख लीजिए कि किसी भी तरह जननी सुरक्षा इतनी अच्छी और सफल हो जाए कि आने वाली पीढ़ी हमारी अच्छी हो। उनका योगदान नहीं था कि कोई हम चलो मेडिकल कॉलेज का सिलेक्शन करने जा रहे हैं, तो ये मैनेजमेंट का ही खेल है, क्योंकि हम लोग मैनेजमेंट में थोड़े कमजोर होते हैं, हम लोगों को अभी भी कंप्यूटर में कोई पार्ट चार्ट या चार्ट आर्ट बनाने कोई आदमी कोई दे देता है तो हम लोग हाथ पार छूट जाते हैं, यार ये क्या कंप्यूटर खोलने को बोल दिया। तो एटलीस्ट आप मैनेजमेंट के स्टूडेंट इतना अच्छा ज्ञान प्राप्त करें और इतना अच्छा आने वाली पीढ़ी को उदाहरण दे कि कम से कम एक प्रेस्टीज तो कह सके कि हाँ अगर देश में कोई कॉलेज है तो प्रेस्टीज ही जाना है, क्योंकि हमको ये प्रेस्टीजियस स्टैंडर्ड मिला है जो
इसी कॉलेज की वजह से मिला। तो स्पंदन और खेलकूद कल्चरल अति आवश्यक है, मैं आपको बोल रहा हूं। मैं जहां जाता हूं, मैं यूपी का रहने वाला हूं, बहुत दूर पढ़ता हूं, पढ़ाता हुआ मध्य प्रदेश में आया हूं, लेकिन कभी भी कोई चीज छोड़ी नहीं है मैंने। मैं सभी से कहना चाहता हूं, कोई चीज छोड़नी नहीं है। आप कहते हैं कि मैं ये छोड़ रहा हूं, मैं वो छोड़ो, ना कोई चीज पकड़ो ना कोई चीज छोड़ो, सब कुछ करना है, सभी कुछ करना है, पिक्चर भी देखनी है, हमको खेलने भी जाना है, हमको और भी जो कुछ काम संभव सब कुछ करना है, कि विकास ऐसे नहीं होगा आपका। बहुत लोग कहते हैं अरे यार बहुत टीवी देखता है बैठे बैठे, अरे भाई उसको बोलो कि टीवी चार घंटे में देखे तो एक घंटे देखो, देखो लेकिन जरूर खेलने के लिए। इसलिए बोलता हूं खेलने से ही तो मैनेजमेंट आता है, कैसे खिलवाना है आपको, कैसे आपको आपको कोई स्क्रिप्ट प्रोग्राम करना है, कोई आपको ड्रामा बनना, कैसे आप डायरेक्टर बनेंगे? आप तो कहते हैं मैं तो एमबीए के स्टूडेंट हूं, मुझे नहीं आता डायरेक्टर करना है, लेकिन जो आप बाहर वाले बुलाओ तो पैसा भी खर्च हो रहा है आपका और आप मूर्ख भी घोषित हो रहे हैं। और आप अच्छा स्टूडेंट अगर होगा वो कहेगा नहीं मैं सब कुछ कर दूंगा, मैं डायरेक्टर भी बनूंगा, मैं एक्टिव भी करूंगा और पैसे भी अपने कॉलेज कमा के आपको दूंगा। तो ये एटलीस्ट आपको सीखना पड़ेगा। और हम सब कहीं ना कहीं थोड़ा अपने कन्फाइनमेंट की वजह से कहीं पीछे जा रहे हैं, क्यों खुल नहीं पा रहे हैं। हम ये जो प्रोग्राम आपका कस्पंदन हो रहा है, मैं तो कहूंगा कि कोई भी छात्र छूटे नहीं। आप आखिरी में अगर वो हॉस्टल में रह रहा है या कहीं भी रह रहा है उसको बुलवाइए, उससे कहिए भाई तू देख, पार्टिसिपेट नहीं कर सकता मत करना भाई, लेकिन आप इन्वॉल्व मत हुई, क्योंकि इन्वॉल्वमेंट होना बहुत बड़ी बात है। और जहां इन्वॉल्वमेंट होता है वो इंस्टीट्यूट वो संस्था बहुत सफलता करती है। मैं सुप्रीम मेडिकल कॉलेज गया, कोविड में गया, कुछ नहीं था, बंद पड़ा हुआ था, डेली पेशेंट एक्सपायर हो रहे थे, पलंगों की मारा काटी मची थी, बिल्डिंग 200 कोड़ी खड़ी हुई है, सब सामान भरा पड़ा हुआ है, कोई हाथ नहीं लगा, कौन बस के लिए भाई, माँ बाप भी नहीं, अरे आप कहाँ जा रहे हो भाई, हमने कुछ नहीं होगा। 24 घंटे में अस्पताल चालू करके दिया और अगला 24 घंटे तब हुआ जब 190 मरीज में भर्ती हो गए। ऐसा नहीं होता है, आप इन्वॉल्व होना पड़ेगा। अब आप डायरेक्टर को भी जाइए, बैठे रहिए आप, मैं कुछ नहीं करूंगा भाई, सब आप करें, कभी कुछ नहीं होगा। यहां 4 करोड़ की बिल्डिंग खड़ी पड़ी थी, 1000 बार जिसको आप देखते हैं, बड़ी अच्छी सुंदर सी बिल्डिंग बनी हुई है, रोज अखबार में पढ़ते होंगे आप, मेडिकल कॉलेज के नाम से अखबार में लगते कॉलम चलता है, देखा होगा आपने, सिर्फ बुराइयों का, या तो डॉक्टर बदनाम है या बदमाश है या भ्रष्टाचारी है या किसी मरीज को लूट लिया, यही होता है, यही सब लोग पढ़ते हैं। बंद पड़ा था, मैंने विदिन 3 महीने उसको शिफ्ट किया और उसमें 50 लाख रुपए ट्रांसफर में लगे। आप ये सोचिए ट्रांसफर करना कितनी बड़ा, उद्घाटन के लिए सभी लोग उत्सुक हैं, 1 रुपए देने कोई तैयार नहीं है कि उसका ट्रांसफर कर दिया जाए, किसी न किसी करके मैनेजमेंट इधर उधर करके उसको शिफ्ट किया चलाया। हमने संस्था को कॉलेज को संभाग को एक कोई ना कोई चीज दी, आज वो मरीज 2000 वहां भर्ती है। ठीक है किसी को असुविधा हुई, किसी को कुछ हुई, एक कुछ तो मिला किसी को, ये मैनेजमेंट स्किल कहीं से नहीं आता, मैनेजमेंट स्किल आपके करने से आता है। आप चलिए करिए, बात करिए लोगों से, देखिए समाज में क्या हो रहा है, आप जरूर सफल होंगे, क्योंकि ये प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट है, इसका आप जरूर फायदा उठाइए और भविष्य में एक अच्छे नागरिक की तरह, अच्छे मैनेजमेंट एक अधिकारी के रूप में आप कहिए, क्योंकि हम लोग मेडिकल कॉलेज में आप लोगों को हायर करने के लिए तैयार बैठे हैं। हम लोग योजनाओं इतनी योजनाओं में इंप्लीमेंटेशन नहीं करा पा रहे क्योंकि हम डॉक्टर अपनी प्रैक्टिस अपने मरीजों से फुर्सत नहीं है। अगर आप अच्छे से एक मैनेजमेंट कैंडिडेट बन के आएंगे आपको बहुत अच्छी नौकरी मिलेगी, बहुत अच्छी सेटअप मिलेगा। आप देखिए मेडिकल कॉलेज में आके बैठिए, हमारे यहाँ जो मैनेजर साहब हुए हैं, क्यों आप लोगों की बदौलत से वो लोग काम कर रहे हैं, हमें अच्छा लग रहा है, हमारे हाथ में लेंगे, ये सब करिए। इन सब बातों का कहने का मतलब ये है कि आज स्पेशल में कम से कम स्पंदन के माध्यम से आप सब छात्र छात्राएं टीचर इतने इन्वॉल्व हो जाए कि जब 25 साल बाद अपनी सिल्वर जुबली में आए तो ये वाला स्पंदन याद जरूर रखा जाए कि भाई हमारे निशान जोशी जी डायरेक्टर थे, उन्होंने यार इतना बढ़िया कराया था उस्ताद, पर उसके बाद अच्छा नहीं हुआ।
ये सब तो होने चाहिए। ठीक है, हो सकता है इससे अच्छे कोई डायरेक्टर इससे अच्छे भी गा सकता है, ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ, लेकिन कहने वाले के नाम तो आना चाहिए ना, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं तो होना चाहिए भाई, ये होना चाहिए। इतना इन्वॉल्व हो जाइए आप और जरूर सफलता मिलेगी, क्योंकि यही एक मानसिक बिगाड़। और मैं दूसरे को हेल्थ से जोड़ के बता देता हूँ आपको, आप इतना बीमारियां हो रही है सिर्फ इसलिए हो रही है कि हम लोग को खेलना कूदना ही नहीं चाहिए। मैं हर महीने दो महीने में कुछ ना कुछ खिलवा रहा हूँ, आप लड़ाई होती है मैं पहले बोलता हूँ, देख लीजिए उस सब चीजों से नहीं डरना चाहिए। देखिए यहाँ चार छात्र चार लड़के लड़कियां होंगे, कुछ ना कुछ लड़ाई होगी, होने दीजिए, आप बैठा के बाद उनको समझाइए क्या प्रॉब्लम, लड़ाई कितनी हुई थी, सॉल्व होगी, कोई कुछ नहीं आपसे कहेगा। मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं आज भी मिनिस्टर को फोन कर दूँ, 2000 लड़कियां खड़े मिलेंगे आपको, क्योंकि मैं उनके लिए सब जगह जाने को तैयार हूँ। उन्होंने कहा मुझे क्रिकेट खेलना डांडिया करना, मैंने डांडिया करवाई, रात भर रावण जलवाया मैंने, रावण कभी रामेकर कभी कुछ सुनो, रावण जलता है भाई, उनकी इच्छा है। अब उनकी इच्छा को अगर हम मारेंगे तो जरूर कुछ ना कुछ रिटेलिएट करेंगे, तो क्यों भाई हम खड़े हैं, हमें चार फैकल्टी ड्यूटी लगा दी, रात भर खड़े रहना एक बजे तक आया, खड़े रहे कुछ नहीं हुआ। तो एटलीस्ट कम से कम आप सब लोग करेंगे, तुम लोग मिलेंगे जुलेंगे, आप एक अच्छी बॉन्डिंग बनेगी, पढ़ाई लिखाई में भी फायदा मिलेगा और आगे ग्रोथ भी होगी। मैं पुनः स्पंदन के लिए पूरी टीम पूरे कॉलेज को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और आशा करता हूँ कि आप इन सब चीजों को बहुत आगे जाएंगे। मैं इस शुभकामनाओं के साथ पुनः आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ। Thank you very much. The support and dedication of you all. Thank you everyone. So first and foremost, I extend my heartfelt thanks to the distinguished guests of the occasion. Chief Guest Dr. A.K. Nigam, Dean and Head Dr. Raja Medical College, Gwalior. Guest of Honor, Mr. Ankur Maheshwari, Managing Director, Model Group Gwalior, whose presence has lent this occasion an importance. So your wisdom, guidance and encouragement has inspired us. Special mention to our director Dr. Nishant Joshi for being the catalyst that has stimulated us to do best in standing as our pillar of strength. A profound debt of gratitude is owed to our faculty and staff who have worked tirelessly behind the scenes to make this festival happen, and to the students who have poured their heart and soul into the planning and execution of this festival. Your hard work, creativity and enthusiasm is the life and blood of this evening, students. And gratitude to our media partners for extensive coverage and promotion of the event. And you have helped us reach the wider audience in sharing our excitement to them. And I am also immensely thankful to Madam Deepshika for her efforts towards helping of the event. And I would like to thank all the people who have worked behind the scene to make this event happen. That is our technical team, supporting staff, stage setting team, housekeeping staff. Big thank you to the coordinators Dr. Gaurav Jaiswal, Madam Smita Bhadauri, and Dr. Akash Gupta for their relentless efforts towards the successful organization of this event. And our sincere appreciation also goes to our sponsors and partners who have generously contributed and have been pivotal in making this festival a reality. Our main sponsor is Cylon, and co-sponsor and hospitality partner is Royal Grand Hotel. Other co-sponsors are Import Culture. भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा तमिल उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मांगे जय दाता जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। स्पंदन या पल्स हो या कोई भी कल्चरल एक्टिविटी स्पोर्ट एक्टिविटी किसी भी संस्था के लिए उतनी आवश्यक है जितनी पढ़ाई, क्योंकि बिना शारीरिक और मानसिक दोनों ग्रोथ के कुछ भी संभव नहीं है। इसलिए जो दृष्टि किया जा रहा है स्पंदन को या कल्चर को बहुत ही सराहनीय है, मैं उनको शुभकामना देता हूँ और एवरी ईयर वो करें भी इसको।
ये मेरी आशा भी है और कर भी रहे हैं। भारत में बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जो इस तरह की एक्टिविटीज का ध्यान नहीं देते। हमारे चैनल के माध्यम से ऐसे कॉलेज मैनेजमेंट को क्या संदेश मिलेगा? मेरा संदेश यही रहेगा कि आप हर साल का हर साल एवरेज स्टूडेंट में ये होना चाहिए। कोई किसी भी प्रकार की कल्चरल एक्टिविटीज को बहुत ही जरूरी। मैंने बोला ना, शारीरिक और मानसिक जितना विकास होगा उतना ही हमारा समाज, हमारा देश, हमारा प्रदेश ग्रोथ करेगा। इसलिए सभी को ही कराना चाहिए। हिंदू धार्मिक ग्रंथों में बहुत पहले लिख दिया गया कि पहला सुख निरोगी काया, दूसरा सुख में माया। क्या कहना चाहिए? हम लोग तो चिकित्सक हैं, हमारे घर में तो निरोगी भी है और माया भी है। तो मैं तो इसमें कुछ नहीं कह सकता, लेकिन मैं एक चीज़ में कह दूंगा कि विवेकानंद जी ने इतने साल पहले कह दिया था कि युवा भारत श्रेष्ठ भारत। युवा भारत तो मतलब था कि बलिष्ठ भारत। बलिष्ठ कौन होगा? जो शारीरिक मानसिक दोनों ग्रोथ वाला होगा, जो भीतर विकास होगा। इसलिए विवेकानंद जी के आदर्शों को आप पालन करें, देखिए समाज कितना उन्नत करें।